बिहार में एक ऐसी कावड़ यात्रा देखने को मिली जिसने हर किसी का ध्यान अपनी तरफ खींच लिया। बताया जा रहा है कि एक शख्स के 3 कुत्ते टाइगर, शेरू और मोती अपने मालिक के साथ करीब 90 किलोमीटर की कावड़ यात्रा पर निकले हैं। सबसे खास बात यह है कि इन तीनों के लिए एक छोटी सी गाड़ी बनाई गई है जिसे ये तीनों मिलकर खींच रहे हैं और इनकी गाड़ी पर करीब 15 लीटर गंगा जल भी रखा गया है। इन कुत्तों की भगवान शिव के प्रति आस्था देखकर रास्ते में मौजूद लोग रुक रुक कर इस अनोखी कावड़ यात्रा की वीडियो बना रहे हैं। इन बेजुबान जानवरों की भगवान के प्रति आस्था को देखकर आप क्या कहना चाहेंगे, कमेंट में जरूर बताएं।